वेलकम ब्रांड न्यू व्लॉग। तो आप लोग कैसे होंगे? ठीक होंगे। तो आपको बताया था मैंने कि हमने पेरिस से गाने जो कि हम कल शाम को लेके आए थे। तो आए आपको पेरिस की सैर करवाते हैं। आ जाए तो आप लोग देख सकते हैं पेरिस कितने प्यारे हैं। हम सब खेल रहे थे उनके साथ, तो मैंने कहा क्यों ना अपने पेरेंट्स के साथ ब्लॉग भी बना लूँ। तो चले ब्लॉग पेंट करते हैं। पेरेंट्स के नाम है चीची और मोनू। तो अल्लाह हाफिज़। लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना भूलना नहीं। अल्लाह हाफिज़।